गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। आई होप यू ऑल आर फाइन। सो स्टूडेंट्स, बिफोर स्टार्टिंग द चैप्टर, आई वांट टू टेल यू दैट प्लीज गो थ्रू ऑल ऑफ माय प्रीवियस लेसन्स, एज दिस लेक्चर विल इम्प्रूव योर नॉलेज। इफ यू हैव एनी डाउट, यू कैन फ्रीक्वेंटली आस्क मी ऑन द कमेंट सेक्शन ऑफ द पर्टिकुलर वीडियो। आई विल सॉर्ट आउट ऑल ऑफ योर problems. Okay students, class 1, subject mathematics, chapter number 2, number names 1 to 20, lecture number 9. Today is our lecture number 9. Let's start. So students, today is our subtopic number on the abacus. Okay, N-U-M-B-E-R, number, O-N-O-T-H-E, the A-B-A-C-U-S, abacus. Okay, now you will ask, what is abacus? Abacus is teaching and learning tool. With help of abacus, we can learn addition, subtraction and number places in a better way. Abacus ki madad se हम एडिशन, सब्ट्रैक्शन एंड नंबर प्लेसेस बहुत ही अच्छे तरीके से हम समझ सकते हैं। ओके, सो स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट। सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल मूव नंबर्स टू पेज, एंड यू एम बी ई आर एस, नंबर्स, टी ओ टू बी ई ए डी एस, बीट्स, नंबर्स टू बी। So students, first of all, what will we do? Number beat. So what is the meaning of number beat? So students, number से हम beats को draw करेंगे. Okay, number से हम beats को draw करेंगे. नीचे आपको ये boxes given है. Yes. So students, अब number के through नंबर को देख के, नंबर को रीड करके उतने ही बीट्स को हम क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, सो स्टूडेंट्स, दिस लाइन स्टैंड्स फॉर वंस। ओके, दिस लाइन स्टैंड फॉर टेंस। ओके, दिस लाइन स्टैंड फॉर वंस एंड दिस लाइन स्टैंड फॉर टेंस। Here is O means once and T means tens. Okay, students? So, students, let me tell you one thing. Abacus mein number places ke liye sticks hoti hai. Suppose if you have taking three number places, so there we will be three sticks. If you are taking two number places, so two sticks. Okay? In our chapter, there is only two digit number. Okay, yes, so this stick will present ones place number and this stick will present tens place number. Okay students, yes, we will only two sticks on abacus. Okay, so tens place number is ones place number. Okay, so tell me first, which number? Yes, which number is this? 1, 7, 17. Which number? 17. Okay. So students, which number? 10 plus 7, 17. So here 7 is the place of ones. Okay. And here, 1, the place of tens. Okay. Here, 7, ones place per hai, and 1, tens place per hai. Okay. So, students, at the place of ones, we will draw 7 beads. Okay. And at the place of tens, we will draw only 1 bead. Okay students, yes,
सो स्टूडेंट्स आई टोल्ड यू बिफोर 110 हमारा किसके इक्वल होता है 10 थिंग की. ओके सो 110 में हमारी कितनी थिंग्स होती है 10. ओके यस सो स्टूडेंट्स हियर वी विल ड्रॉ 7 बीट्स एंड हियर वी विल ड्रॉ ओनली 1 बीट. ओके यस सो स्टूडेंट्स लेट्स स्टार्ट एंड काउंट विद 1 2 3 4 5 6 7. Okay, 7 beats we have drawn here. So students, here we will draw only 1 beat. Okay, yes. So students, ये क्या present कर रही है? Yes, 10 plus 7, 17. Okay, ones के place पर हमें कितनी बीट्स ड्रॉ करनी है 7. ओके एंड टेंस के प्लेस पर ओनली 1 बीट. ओके 10 प्लस 7 17. ओके ये बीट्स क्या रिप्रेजेंट कर रही है 17 नंबर 17. ओके स्टूडेंट्स नाउ टेक वन मोर एग्जांपल. यस दिस लाइन स्टैंड्स फॉर ones and this line stands for tens. Okay, here O means ones and T means tens, and this number is 0 3. Okay, 0 3. When students jab 0 किसी भी डिजिट के आगे लगता है द वैल्यू इज नथिंग, तो उसकी वैल्यू कुछ भी नहीं होती है. ओके किसी भी डिजिट या किसी भी नंबर के आगे अगर हम जीरो पुट करते हैं तो उसकी वैल्यू कुछ नहीं होती, द वैल्यू इज नथिंग. ओके स्टूडेंट्स सो स्टूडेंट्स स्टार्टिंग में अगर जीरो होती किसी भी डिजिट के उसकी वैल्यू क्या होती है, वैल्यू इज नथिंग. ओके सो स्टूडेंट्स विच नंबर, नंबर 3. ओके सो स्टूडेंट्स वंस प्लेस पर हम कितनी बीट्स ड्रॉ करेंगे? यस हियर वी विल ड्रॉ 3 बीट्स 1 2 3. हियर वी विल ड्रॉ 3 बीट्स. ओके एंड हियर नंबर 0, सो वी विल नॉट ड्रॉ. ओके वी विल नॉट ड्रॉ. सो एट द प्लेस ऑफ टेंस वी विल नथिंग ड्रॉ. ओके at the place of tens we will draw nothing and nothing means kuch nahi, ya zero hai to hum kya karenge, kuch bhi draw nahi karenge. Okay students so now move ahead. Okay so bits to numbers, previously you did numbers to bits, now we will do bits to numbers. So what will we have to do? अब हम क्या करेंगे? हमें bits क्या होंगे? Given होंगे. उन bits को हम count करेंगे. Then हम numbers को write करेंगे. Okay? Ones के place पर हमारी जितनी bits होंगे, उनको हम count करके वो number वहाँ पर write करेंगे. Tens के place पर हमारी जितनी bits हमें given होंगे, वो number write करके हम उन number को वहाँ लिखेंगे. Okay? So let's start. So this line stands for ones and this line stands for tens. Okay, here ones and here T means tens. Okay, so now count bits 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Okay, so ones के place पर हमारी जितनी bits होंगी वो number हम वहां पर write करेंगे. So we will write number 5. Tens के place पर हमारी कोई bits नहीं है, then we will write 0. Okay, and the place of ones here 5 bits. 1 2 3 4 5.
ओके सो नेक्स्ट दिस लाइन स्टैंड्स फॉर वंस एंड दिस लाइन स्टैंड्स फॉर टेंस सो हम बीट्स को काउंट करेंगे और वंस के प्लेस पर हमारी जितनी बीट्स होंगी हम वो नंबर वहां राइट करेंगे और टेंस के प्लेस पर हमारी जो बीट्स होंगी वो नंबर हम टेंस के प्लेस पर राइट करेंगे सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड टेंस के प्लेस पर बीट्स ओनली 1 ओके सो वी विल राइट वंस के प्लेस पर हमारी कितनी बीट्स है 6 देन वी विल राइट 6 एंड टेंस के प्लेस पर हमारी कितनी बीट्स है 1 देन वी विल राइट 1 आई टोल्ड यू बिफोर 110 में हमारी कितनी थिंग्स होती है 10 थिंग्स होती है 10 थिंग्स से मिलके हमारा क्या बनता है 110 बनता है सो नंबर 10 प्लस 6 16 ओके यस सो स्टूडेंट्स दिस एक्टिविटी इज गिवन ऑन पेज नंबर 20 क्वेश्चन नंबर 2 D R A W draw T H E D B E A D S beads O N on T H E D A B A C U S abacus F O R 4 T H E D G I V E N given And U M B E R S numbers O N E 1 H A S has B double E and bean D O N E done F O R 4 Y O U U. Draw the beads on the abacus for the given numbers. One has been done for you. आपको beads को draw करना है, okay? Abacus पर For the given numbers, आपको numbers given है, one has been done for you. Okay? Yes. एक आपको solve करके भी दिया है. Okay? Look at here. Here is number 0. Ones के place पर number 0. So, there is no bits. Okay? Then, tens के place पर number 1. So, Here only one beats. Okay. Very good. So students, here which number? 1, 7, 70. So one skip list per which number? Number 7. So we will draw 7 beats. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, okay, and tens ke place per which number? Number 1. So we will draw only 1 bead. Okay, very good. Here ones ke place per number 0. So we will draw nothing. Okay, then tens ke place per which number? Number 2. So we will draw 2 beads. 1, 2. Okay, students. Here ones ke place per which number beta number 3 so we will draw 3 beads 1 2 3 okay now tens ke place per which number number 1 so we will draw 1 bead 1 1 3 30 okay 10 plus 3 30. ओके आई टोल्ड यू बिफोर 110 में हमारी कितनी थिंग्स होती है 10 थिंग्स होती है या 10 थिंग्स से मिलकर हमारा क्या बनता है 110 बनता है ओके हियर वंस के प्लेस पर नंबर 6 सो वी विल ड्रॉ 6 बीट्स 1 2 3 4 5 6 एंड टेंस के प्लेस पर व्हिच नंबर नंबर 0. So, 0 के लिए nothing, कुछ भी draw नहीं करेंगे. Okay? Very good. So, next, here, ones के place पर number 8. Okay? So, we will draw
8 बीट्स, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और टेंस के प्लेस पर विच नंबर, नंबर 1, सो वी विल ड्रॉ 1 बीट, ओके, वेरी गुड, 1, 8, 18, 1, 10, 10 थिंग्स से मिलकर बना होता है, ओके, 1, 10 में कितनी थिंग्स होती है, 10 थिंग्स होती है, तो 10 थिंग्स मिलकर 1, 10 बनाते हैं, ओके, सो 10 + 8, 18, ओके, नाउ, हियर, वंस के प्लेस पर विच नंबर, नंबर 9, सो वी विल ड्रॉ 9 बीट्स, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ओके, एंड टेंस के प्लेस पर विच नंबर, नंबर 0, किसी भी डिजिट के स्टार्टिंग में नंबर 0 होता है, देन उसकी वैल्यू क्या होती है, नथिंग, कुछ भी नहीं होती, 0 के लिए हम कोई भी बिट ड्रॉ नहीं करेंगे, ओके, वेरी गुड, हियर, वंस के प्लेस पर विच नंबर, नंबर 1, सो वी विल ड्रॉ ओनली 1 बिट, ओके, एंड टेंस के प्लेस पर विच नंबर, नंबर 1, देन वी विल ड्रॉ ओनली 1 बिट, सो 1, 1, 11, 10 + 1, 11, ओके, सो स्टूडेंट्स दिस एक्टिविटी इज आल्सो गिवन पेज नंबर 20, टेक द करेक्ट आंसर, क्वेश्चन फर्स्ट, फोर फ्रेंड्स आर सेलिब्रेटिंग देयर बर्थडेज, द कैंडल्स ऑन द केक शो देयर एज, हु इज द एल्डेस्ट, फोर जो फ्रेंड्स हैं, मित्र हैं, वो क्या कर रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं उनका जन्मदिन, द कैंडल्स ऑन द केक शो, जो कैंडल्स जो आप केक पर देख सकते हैं वो उनकी क्या शो कर रही है, उम्र शो कर रही है, एज मीन्स उम्र, हु इज द एल्डेस्ट, आपको उन कैंडल्स के थ्रू क्या फाइंड आउट करना है कि कौन सबसे बड़ा है, एल्डेस्ट मीन्स बड़ा है, ओके, ऑप्शंस आर गिवन, ऑप्शन ए हियर इज कार्तिक, सो हाउ मेनी कैंडल्स ऑन द केक, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट 1, 2, 3, 4, सो कार्तिक की एज क्या है, 4 ईयर, ओके, देन ऑप्शन बी मीनाक्षी, सो हाउ मेनी कैंडल्स ऑन द केक, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट 1, 2, 3, 4, 5, 5, सो मीनाक्षी की एज क्या है, 5 ईयर, ऑप्शन सी राधिका, सो हाउ मेनी कैंडल्स ऑन द केक, 1, 2, ओनली 2 कैंडल्स, सो राधिका की एज क्या है, 2, ओके, एंड ऑप्शन डी अनु, हाउ मेनी कैंडल्स ऑन द केक, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट 1, 2, 3, सो 3, सो कार्तिक की एज 4 ईयर, मीनाक्षी 5 ईयर, राधिका 2 ईयर एंड अनु 3 ईयर, सो हु इज द एल्डेस्ट, मीनाक्षी इज द एल्डेस्ट वन, देन वी विल टिक ऑप्शन बी, आपको वही करना है, टिक द करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर पर आपको क्या करना है, टिक करना है लाइक दिस, ओके, क्वेश्चन नंबर सेकंड, विच ऑफ द फॉलोइंग एबेकस शो द नंबर 17, हमें फाइंड आउट करना है किस एबेकस पर नंबर 17 शो हो रहा है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम बीट्स को काउंट करेंगे, देन वी विल फाइंड आउट, ओके, ऑप्शंस आर गिवन, विच ऑप्शन इज करेक्ट, देन वी विल टिक, ऑप्शन ए, वंस के प्लेस पर हमारी कितनी बीट्स हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट हाउ मेनी बीट्स आर देयर, 1, 2, 3, 4, 5, एंड टेंस के प्लेस पर ओनली 1 बीट, देन वी विल राइट हियर 5, वंस के प्लेस पर हम क्या लिखेंगे, 5, एंड टेंस के प्लेस पर 1, ओके, यस, सो ये तो नंबर 17 नहीं हुआ, सो वी विल गो ऑप्शन बी, हाउ मेनी बीट्स आर देयर, वंस के प्लेस पर हमारी कितनी बीट्स हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट 1, 2, 3, 4, 5, 6, एंड टेंस के प्लेस पर ओनली 1 बीट, देन वी विल राइट हियर, वंस के प्लेस पर हम क्या लिखेंगे, 6, एंड टेंस के प्लेस पर 1, सो 10 + 6, 16, ओके, सो ये भी नहीं है, हमें 17 फाइंड आउट करना है, बेकिस पर ऑप्शन सी, हाउ मेनी बीट्स आर देयर, वंस के प्लेस पर हमारी कितनी बीट्स हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, एंड टेंस के प्लेस पर हाउ मेनी बीट्स, ओनली 1, देन वी विल राइट हियर, वंस के प्लेस पर हम क्या लिखेंगे, 8, एंड 10 के प्लेस पर 1, सो 10 + 8, 18, ओके, सो ये भी नहीं है, हमें अब एक इस पर क्या शो करना है, नंबर 17, सो वंस के प्लेस पर हमारी कितनी बीट्स हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल काउंट
हाउ मेनी बीट्स आर देयर, 1 2 3 4 5 6 7 एंड 10 के प्लेस पर 1, देन वी विल राइट हियर 1 के प्लेस पर हम क्या लिखेंगे 7 एंड 10 के प्लेस पर 1, 10 प्लस 7 17, यही हमें क्या करना था, फाइंड आउट करना था. सो ऑप्शन डी इज करेक्ट, देन वी विल टिक ऑप्शन डी लाइक दिस. ओके स्टूडेंट्स, सो स्टूडेंट दिस इज योर टुडेज होमवर्क, लर्न नंबर नेम 16 टू 20, 16 17 18 19 20. ओके, आपको ये नंबर नेम्स लर्न करने 16 टू 20. सो स्टूडेंट्स, होमवर्क सॉल्यूशन ऑफ लेक्चर 8, लर्न नंबर नेम्स 1 टू 10. ओके, यस, हियर इज नंबर 1, O N E 1. Here is number 2, T W O 2. Here is number 3, T H R W E 3. Here is number 4, F O U R 4. Here is number 5, F I V E 5. Here is number 6, S I X 6. Here is number 7, S E V E N 7. Here is number 8, E-I-T-H-T 8. Here is number 9, N-I-N-E 9. And here is number 10, T-E-N 10. Okay students, so students, this is the end of your today's lecture. I hope you enjoyed your lecture and please complete your homework on time. Be safe and secure at your places. Thank you, have a nice day.